मेरे लिए कुछ काम हो तो बताओ बेटा। कानून के हाथ बहुत लंबे होते हैं। सरेंडर कर दो। पकड़ो, बच कर ना जाने पाए। सरेंडर कर दो। आंध्रा मत, कानून के हाथ। आंध्रा मत, कानून के हाथ बहुत लंबे होते हैं। सरेंडर कर दो। पकड़ो, बच कर ना जाने पाए। बच कर ना जाने पाए। बच कर ना जाने पाए। आंध्रा मत, कानून के हाथ बहुत लंबे होते हैं। बहुत हो गया।
बहुत हो गया, एनकाउंटर कर लो। अंदर मत, कानून के हाथ ऑफ करते हो। पकड़ो, बच कर न जाने पाए। पकड़ो, बच कर न जाने पाए। यात्रीगण कृपया ध्यान दीजिए। ट्रेन नंबर 12100 ITA सुपरफास्ट एक्सप्रेस कुछ ही समय में प्लेटफॉर्म क्रमांक 1 पर आने वाली है।